गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, माई सेल्फ जितेंद्र कुमार झा, सेंट माइकल एकेडमी बेतिया, प्रेजेंट हियर विथ ए टॉपिक ऑफ मैथमेटिक्स फॉर स्टैंडर्ड 8। टुडे आई एम गोइंग टू स्टार्ट ए न्यू लेसन 19। दिस इज रिलेटेड टू एरिया। वी हैव टू डिस्कस अबाउट द एरिया ऑफ रेक्टिलिनियर फिगर्स लाइक ट्रायंगल, स्क्वायर, rectangles, rhombus, kite, all these are the rectilinear figures. Most generally triangle and quadrilaterals, different type of quadrilaterals and triangle. So, first of all I want to discuss the formula how for finding the areas of triangle and quadrilaterals. The first one is, if a triangle is right angle triangle, then this is the base and this is the height. So in this case the area is equal to 1/2 base into height. 1/2 base into height. You may write 1/2 base for base and h for height, then 1/2 b into h, aisa bhi likh sakte hain. Agar ye right angle triangle hai, ye base jo hai wo base ho gaya, ye perpendicular, ye iska height. Agar aisa bhi diya hua hai triangle, if the triangle is given in this way form and the height is given here, this one is height and this one is base, then also then it is 1/2 base. Same formula is for this. This is the base and this is the height. Then area of a triangle is equal to base into height if the base and height of the triangle is given. Right angle triangle मतलब भी जैसे general triangle है, इसमें मान लिया ये ABC triangle है, यहाँ AD इसका, यहाँ पर AD height है इसका, तब उस केस में ये दोनों स्थिति होगी उसमें। अब है equilateral triangle. Equilateral triangle है जब all the three sides are Yes, sir. All the three sides are equal. Then area of equilateral. This is equilateral. Equilateral. In this case, area of equilateral triangle में क्या होता है? √3/2. Area is equal to क्या होता है? √3/4 into side square. √3/4 is, you may write 3, √3/4 into a square, where a is the side of the triangle, all the sides are equal, a, then this is also a, all the three sides are equal, then it is √3/4 into side square. Now, if area of a triangle when its three sides are given. Now, Hero's formula. We are given a triangle. We have a triangle ABC. Then the side opposite to angle A is known as side A. The side opposite to angle B is known as iske opposite to angle B. Or side opposite to angle C, this is known as small C. This is small A. बड़ा angle A B C angle को हमने denote किया. We have denoted the angle A B C, capital A B C. And the side opposite to this very angle is known as small, denoted by small a. Side opposite to angle B is small b, and side opposite to this is known as small c. And sum of the three sides, AS, is equal to A plus B plus C by 2. S is the perimeter. S is the half of the perimeter.
S is equal to A plus B plus C by 2. The sum of all the three sides, perimeter divided by 2. Perimeter divided by 2 is known as S. And in that very case, the area, first of all find the value of S, then area of the triangle is equal to root under S, this value of this into S minus A, into S minus A, into S minus A. कब लगाएंगे? When this formula is used, when only the measure of three sides are given, जब सिर्फ sides का measure दिया हुआ, base और height नहीं दिया हुआ. If the base and height is given, then the area is 1 by 2 base into height. But if only the measure of three sides are given and we have to find out the area, in that very case we are getting the value of S first, it is A plus B plus C by 2. And then when S is given, then the area of the triangle, area of the triangle A is equal to S into S minus A into S minus B into S minus C, where A, B, C are the three different sides of the triangle. And S is the A plus B plus C by 2. This is the Heron's formula भी इसको बोलते हैं. Now we have to start the area of square, the area of rectangle. Area of a square. Area of square. All the four sides are equal. All the angles are 90 degree. This is the square. Suppose this side is, then area of the square. Area of the square is equal to A square. You may say side into side. Side into side. And area, जब भी आप area निकालेंगे, perimeter का पेरीमीटर जब भी फाइंड करते हैं, पेरीमीटर क्या होता है? इसके बाउंड्री का जो होता है. तो पेरीमीटर के लिए हम लोग सिर्फ यूनिट का उपयोग करते हैं. मीटर है तो मीटर, सेंटीमीटर है तो सेंटीमीटर. लेकिन जब हम एरिया निकालते हैं तो यहाँ क्या होता है? ए इंटू ए मीटर इंटू ए, तो ए बराबर क्या हो जाएगा? ए स्क्वायर. ए मीटर ए स्क्वायर करेंगे. यूनिट क्या होगा? स्क्वायर मीटर या मीटर स्क्वायर भी लिखते हैं. 4 मीटर इंटू 4 मीटर इज इक्वल टू 16 मीटर स्क्वायर, ऐसा हम. तो ये हो गया किसके लिए? और इसका पेरीमीटर निकालना होगा तो क्या होगा? 4 इंटू साइड. एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ रेक्टेंगल. रेक्टेंगल कैसा होता है? ये दिस वन इज रेक्टेंगल 90 डिग्री. तो एरिया ऑफ रेक्टेंगल में क्या होता है? इसको हम बोलते हैं ये है लेंथ. ये क्या है? लेंथ. एरिया ऑफ रेक्टेंगल, एरिया ऑफ रेक्टेंगल इसका तो क्या होता है? लेंथ इनटू ब्रेथ. यूनिट क्या होगा? स्क्वायर यूनिट. स्क्वायर एरिया में हमेशा, एरिया हमेशा स्क्वायर यूनिट होता है, पेरीमीटर हमेशा यूनिट होता है. तो रेक्टेंगल के लिए हो गया. अब चलिए, अगर इसका पेरीमीटर भी निकालना होगा, पेरीमीटर क्या होता है? 2 इंटू एल प्लस बी, सिंपल यूनिट उसका होगा. तो 4 इंटू साइड होगा. किसका? स्क्वायर का निकालना है पेरीमीटर, तो 4 इंटू साइड. चलिए, एरिया ऑफ रेक्टेंगल के बाद अब आपके पास है
सिर्फ पैरेललोग्राम, सीरिया ऑफ पैरेललोग्राम, सीरिया ऑफ पैरेललोग्राम, ऐसे पैरेललोग्राम ऐसा एरिया ऑफ पैरेललोग्राम क्या होता है? बेस इज द कॉरस्पॉन्डिंग एंटिटी, ये हो गया बेस, ये हो गया बेस, इस पर यहां से परपेंडिकुलर डाला गया, देख रहे हैं ये ऐसे तिरछा है, ऐसे ये हो गया लाइन पैरेलल, तो यहां से हम घुमा के ए बी सी, ए बी सी, तो ए ही हमने परपेंडिकुलर डाला, ये हाइट हो गया, तो क्या हो जाता है बेस इंटू परपेंडिकुलर, बेस इंटू एरिया ऑफ पैरेललोग्राम हो जाएगा बेस इंटू परपेंडिकुलर, परपेंडिकुलर बेस इंटू परपेंडिकुलर करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड, इसको आप एल्टीट्यूड कर देंगे, बेस इंटू हाइट करस्पॉन्डिंग एल्टीट्यूड भी कर सकते, बेस इंटू उस बेस, बेस पर कर देंगे बेस इंटू corresponding altitude, corresponding altitude, base into altitude, अब इसको अगर ये यहां से यहां तक अगर base है तो आप इसको base into height भी लिख सकते, base into height भी लिख सकते, अगर ये base है, ये base है तो क्या करते हैं यहां से यहां ऐसे है, यहां से यहां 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 पर ये ऐसा है रॉम्बस का ये जी वन होता है, ये जी टू होता है, दोनों एक दूसरे को 90 डिग्री के एंगल पर काटते हैं, ठीक है, तो इसका दो फॉर्मूला है, एरिया इक्वल टू बेस इनटू एल्टीट्यूड भी होता है, अगर ये पता है ये बेस है इस पर इसका एल्टीट्यूड पता है तो इसी फॉर्मूला से निकल जाएगा एरिया, अगर नहीं पता है तो क्या हो जाएगा 1/2 ये हो गया डी वन डायगोनल वन, ये दूसरा हो गया डी टू डायगोनल टू, एरिया बराबर था हाफ डी वन इंटू डी वन बाई टू डी वन इंटू डी टू, इससे भी निकलता है 1/2 डी वन इंटू डी टू। अब चलिए ट्रैपीजियम, एरिया ऑफ ट्रैपीजियम, देखिए ट्रेपीजियम ऐसा टू साइड्स पैरेलल हो रहे हैं, टू साइड्स नॉन पैरेलल, मान लिया कि ए और बी नॉन पैरेलल साइड्स है, इनके बीच की दूरी जो है परपेंडिकुलर डिस्टेंस है वो एच है, ठीक है, ये ए बी आर टू पैरेलल साइड्स, इन दैट केस एरिया इज इक्वल टू 1/2 सम ऑफ द पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, 1/2 सम ऑफ द पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, ये एंड द लास्ट वन इज एरिया ऑफ, ये पैरेलल साइड्स है उसी के लिए, पैरेलल साइड्स है उसी के लिए, सम ऑफ द 1/2 सम ऑफ द पैरेलल साइड्स इनटू हाइट, एरिया ऑफ सर्किल, ये सर्किल है एरिया ऑफ ए सर्किल, हम लोगों को ये सेंटर से ये इसको हम लोग रेडियस बोलते हैं, इसको ये कोना घुमा हुआ है उसको हम लोग सर्कमफेरेंस बोलते हैं,
ये सारी बातें पहले बताई जा चुकी है। तो इस स्थिति में और पाई बराबर क्या होता है, पाई बराबर सर्कमफेरेंस को उसके डी से डिवाइड करते हैं, वो होता है। तो पाई इज द रेशियो ऑफ सर्कमफेरेंस एंड डायमीटर ऑफ ए सर्कल, इट इज नॉट टू गिवन। तो हम आपको इसका निकालना है, तो बताएंगे इक्वल टू पाई स्क्वायर स्क्वायर, जहां आर क्या है, पाई का मोस्ट जनरली हम लोग 8.22/7 लेते हैं, नहीं तो जैसा दिया 3.14 व्हाटएवर इट इज गिवन, बट एरिया इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर, एरिया इज इक्वल टू पाई आर स्क्वायर। इस सारे फॉर्मूला को आपको बुक में ये दिया हुआ है 19 जो है उसमें, आप उसको बहुत बढ़िया से देखिएगा, पेरीमीटर भी सबका दिया गया है। और फिर यू हैव टू रिमेम्बर ऑल द फॉर्मूला, इन द नेक्स्ट क्लास वी विल डिस्कस एंड सॉल्व द प्रॉब्लम्स। थैंक यू चिल्ड्रन।